सास्ट्रिकाल जी सारेयनू, स्टडिये ते इनफेविस तोड़ा स्वागत है लॉकडाउन दराउन जो सरकार ने हुकम कड़े सी के स्कूल बच्चेयां तों फीसा नहीं बसूलनगे इसदा बिरोध कर दियां स्कूल संस्थामा ने एड़ोकेट अशीष चोपडा ते पुनीत बाली रहीं पटिशना दाखिल कितियां सी जीस्दे स्वांद विच आज हाई कोड ने फैसला सनाओ देयां स्कूल बच्चेयां दे मापयानू चाटकाईता है इना तिन्ना मी न्यादी ट्यूशन फीस मापयां बलो स्कूला नू देनी पवेगी अते इसदे नाड ही कोड ने एवी कहा के मापयानू स्कूला नू दाखला फीस भी देनी पवेगी अंतु इस वंदी कोट ने नारी एवी हदायती के जेड़े मापे एस ट्यूशन फीज जद आखला फीज देन तो असमर्थान ओहो इस वंदी स्कूल नू लिखती है ते जायज रिक्वेस्ट कर सागदे हन जे स्कूल नू लगदा है के मापे एंदी रिक्वेस्ट जायज है के लागडाउन दरान उनननों कोई काम मन नहीं मिलिया जिस कार नहों फीज नहीं परन सागदे ता उना दी पूरी फीज माफ किती जावेगी अते जे स्कूल अजेहां नहीं कर दे ताम आपे सिख्या वोड तक इस सवंदी पहुंच कर सागदे हन चलो पड़दियां गे ए पूरी ख़वर की है इस ख़वर नों तुसी अज दे अजीत ख़वार विच भी देख सागदे हो इस ख़वर अनसार पंजाब विच प्राइवेट स्कूलां वलों बच्चेयां कोड़ों फीज सा लेन दे मामले विच हाई कोड़ ने स्कूला नों दाखला ते ट्यूशन फीज बसूलन दी छोड़ दें दें स्कूली फीज सा दे मामले दा नवेडा कर देता है मिली जानकर दे अनसार पंजाब कते ह्रे कोड़ा नों बड़ी रहा देती गई है बैंच ने एहवी किया के लॉगडर दुरान स्कूल चलाउन ते आया जैज खर्चा भी बसूलिया जा सकता है इसे दुरान अदाल्त ने स्कूला नूं फीस लेना लेन दीवी अजाज दिती है हाई कोट मतावक पामे ओलन कलासां लगी है जा नहीं पर फीस देनी होगी इस दे नाल ही स्कूला नूं साल फीस दर जो बदा होंदा है ओहो ना करन ली कहा है पाव इस साल पिछले साल दी तरह ही फीस ले जावेगी दस दे ये के माप्यां दी आर्थिक हालत देखके स्कूल फीस माफ करन दा फैंसला स्कूल बलों ही ले जावेगा जे फीस माफ करोणी है ता माप्यां नूं अपनी आर्थिक हालत स्कूल नूं दिखानी होगी जेड़े के स्कूलां दी वित्ती हालत माड़ी होवे उना को डिजर्वफांट नहीं हन ताहों स्कूल भी सिख्याफसर को पहुंच कर सकते हन इस सबंदी तुसी आज दे न्यूजपेपर दी कटिंग भी आपनी स्क्रीनों ते देख सकते हो इसे तरह दिया ही और वीडियोज देखने लिए चैनल लों सब्सक्राइब करेओ वीडियो वदिया लगी ता लाइक आते शेर जूर कर देओ चलो मिल दें आगली वीडियो इच किसे हो और इंफ्रमेशन आज तक लई तनवाद